एक ऐसा पेड़ जिसको काटने पर बच्चे की रोने की आवाज आती है। इस पौधे का नाम होता है मैंड्रिक। ये मेनली अफ्रीका में पाया जाता है। इसकी ये खासियत होती है कि ये बिल्कुल इंसानों की तरह ही दिखता है। ऐसे बहुत सारे वीडियोस और फोटोज हैं जिसमें ये दावा किया जाता है कि जब मैंड्रिक को जब काटा जाता है तो इससे बच्चे की रोने की आवाज आती है, लेकिन ये पूरी तरीके से गलत है। और जो मैंड्रिक की रोने की जो बात होती है वो हैरी पॉटर मूवी से फैली है, जो पूरी तरह फिक्शनल थी।